दोस्तों आपने टेबल फैन पर अनार को चलते हुए जरूर देखा होगा, लेकिन क्या होगा जब एक सीलिंग फैन में रॉकेट को लगाकर चलाया जाए। जी हाँ, इस एक्सपेरिमेंट को किया है फेमस यूट्यूबर मिस्टर इंडियन हैकर ने। इसके लिए सबसे पहले सीलिंग फैन के तीनों पंखुड़ियों पर हम रॉकेट को लगा देते हैं। इसके बाद तीनों में एक साथ आग लगाते हैं। इसके बाद जो है उसे देखकर आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक तो कर ही दिए होंगे। अगर यकीन नहीं होता तो अपने आंखों से देख लीजिए।